वेरी गुड मॉर्निंग। आज है 22 अगस्त 2020 और हम लोग की ये जो राइड है मीन्स लॉकडाउन के बाद फर्स्ट लॉन्ग राइड है और हम लोग जा रहे हैं अहमदाबाद टू माउंट आबू। और जो हमारी डेस्टिनेशन है वो 220 और 30 किलोमीटर्स है। ओके गाइस, तो हम जब निकले थे तो बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही थी अहमदाबाद से। हम लोग सुबह 6 बजे के करीब निकल गए था आई गेस, एंड कुछ ज़्यादा ही बारिश हो रही थी। जैसा कि आप देख सकते हैं मौसम एकदम मतलब बादल काले काले हैं। आई गेस अभी 7 बज रहे होंगे, 7 से ऊपर ही हो रहे होंगे, बट स्टिल मीन्स धूप या मीन्स कोई भी सनलाइट अभी तक नहीं आई है। सिर्फ काले बादल ही घिरे हुए हैं और बहुत ही तेज़ बारिश हो रखी है। एंड जो अहमदाबाद से मेहसाना वाला स्ट्रेच है, इवन नॉट मेहसाना के बाद भी पालनपुर तक का जो स्ट्रेच है वो मतलब बहुत ही ख़राब हो चुका है ड्यू टू हैवी रेन। गड्ढे ही गड्ढे हैं, तो मीन्स वही है, अब संभल के चलाना पड़ता है। और ये देखो, ये आप जैसा देख सकते हो अनइवन गड्ढे हैं यहाँ पे, कहीं भी मतलब कभी भी गड्ढे आ जा रहे हैं या फिर ग्रेवल्स हैं, तो जिसकी वजह से मतलब बहुत ही, एक तो ऊपर से बारिश, ऊपर से फिर ये सब रोड्स की बुरी हालत, तो थोड़ा हेक्टिक हो जाता है राइड करना। Streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. नजारे काले काले बादल हो रखे हैं यहाँ पे, और लगता है यहाँ तो बेलन बारिश होने वाली है एकदम। अब जाके ये मीन्स जब हम यहाँ पे मतलब पालनपुर के बाद जाके ट्रैफिक ख़त्म हुआ, नहीं तो 150 किलोमीटर मतलब गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ, बारिश कीचड़, तो असली मज़ा अब आ रहा है। आराम से खाली रोड है, आराम से चल रही है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, मौसम सेट हो रखा है। लाइट आ रही है सामने से और ऐसा लग रहा था कि अभी तक हम अंधेरे में चला रहे बाइक, घना घोर अंधेरा। भाई चड्डी
जूते मोजे सब गीले हो गए भैया, चड्डी से लेके जूते मोजे सब गए। बाइक में टाइम सेट नहीं कर पाया मैं। सो अभी हमने जस्ट आबू रोड क्रॉस कर लिया। बहुत ही गंदा ट्रैफिक भाई। आबू रोड ऐसा लग रहा है कुछ हुआ ही नहीं है। वायरस मतलब कुछ है ही नहीं। पब्लिक सो जस्ट आबू रोड क्रॉस किया। अब हम जा रहे हैं माउंट आबू की ओर। ये कहाँ चल रहा है? अच्छा खाना का रास्ता चल रहा है ये वो। बरस रेले बादल और वही वहाँ पे बड़ी ठंडी ठंडी कैमरा निकालना ही पड़ेगा। ओके गाइस, सो यहाँ से आबू जस्ट 200 मीटर्स था और इसके आगे का वीडियो हम नेक्स्ट ब्लॉग में डालने वाले हैं और वो मीन्स जल्दी मीन्स 2-3 दिन में अपलोड हो जाएगी। ओहो